हेलो गाइस, नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। टोरेक्स कफ सिरप मतलब अलविदा खांसी। ये ऐसी सिरप है जिनको ड्राई कफ हो या रन्नी नोज हो, जुकाम हो या मौसम की वजह से होने वाली खांसी हो, जुकाम हो, उन लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद सिरप है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग टर्की फार्मास्यूटिकल कंपनी ने इसको मैन्युफैक्चर्ड किया है। अगर इसके डोज की बात करें तो जो एडल्ट हैं 10 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह दोपहर शाम। और जो छोटे बच्चे हैं उनके एज के हिसाब से 5 ml दिन में 3 बार आप दे सकते हैं। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।